हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। डबल ए ट्रेडर्स, ये हमारे डॉन भाई साबर, पीछे अली मोबाइल पे लगा रहता है, ये हमेशा काम कम करता है। ये लैपटॉप हमारे पास आए हुए हैं सारे। ये डेल, ये भी डेल का ही है। सर्विस एसएसडी डालनी है इसमें, कीबोर्ड वगैरह चेंज करने हैं। और ये अल्हम्दुलिल्लाह ये आज ही हमने कोई 5-6 लैपटॉप इस तरह रेडी करके कंपनी में भिजवाने हैं।